एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना अथवा आगामी दिन में ओडिशा रे ठंडा एवं कुहुड़ी को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर किसी सूचना सामना को आसी। तेज जहाँ जमापड़ी राज्य में शीत कमिब एवं घन कुहुड़ी सतर्क सूचना जारी कर केतेक जिला तेज जहाँ सूचना मिली आगामी दिन में ओडिशा रे अधिकरू अधिक मात्रा ठंडा एवं कुहुड़ी अनुभूत हो एने आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर ओडिशा रे केतेक जिला वार्निंग जारी होइछे। तेज जहाँ सूचना मिली आगामी दिन में अधिकरू अधिक मात्रा ठंडा अनुभूत हो तेने भिडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँ फल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। तबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली आसंता 3 दिन मध्य ओडिशा रे रातिर सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस वृद्धि होबार संभावना रही। आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर बुधवार सूचना प्रदान कर फल शीत कमिब किंतु घन कुहुड़ी जारी रहिबो बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर कहुଯାଇଛି। गत 24 घंटा मध्य राज्य में तापमात्रा स्तर में सामान्य वृद्धि घटी। जी उदयगिरी सर्वनिम्न तापमात्रा 5.4 डिग्री सेल्सियस रही। राज्यर सबुठारु शीतल अंचल बोली जଣାपड़ी। गोटे दिन पूर्व जी उदयगिरी तापमात्रा 4.2 डिग्री सेल्सियस रही। सिमिलीगुड़ार तापमात्रा 6.6 डिग्री सेल्सियस रही। राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा थिबा द्वितीय अंचल पलटि। सेपरी फुलबाणीर रातिर तापमात्रा 9 डिग्री सेल्सियस, राउरकेला एवं झारसुगुड़ारी 10.2 डिग्री सेल्सियस थिबा बेले दारिंगबाड़ीर तापमात्रा 11 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर जाइछे। भुवनेश्वर एवं कटक ट्विन सिटी सर्वनिम्न तापमात्रा यथाक्रमे 14.4 एवं 14.8 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर जाइछे। 7 दिन ट्विन सिटी रे रातिर तापमात्रा 14 ରୁ 15 डिग्री सेल्सियस रहिबो बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान कर जाइछे। जनवरी 24 सकाळ सुधा जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा एवं भद्रक जिले में गोटे किंबा 2टी स्थान में पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। सकाळ समय जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक एवं कटक, खोर्धा, पुरी, जाजपुर, अनुगुल, ढेंकानाल, कलाहांडी, कंधमाल, झारसुगुड़ा एवं सुंदरगढ़ जिले में घन कुहुड़ी अनुभूत होबार संभावना रही। एने विभाग पक्षर सतर्क सूचना जारी कर आपने अलर्ट रुहतु। तेज यह आज मुख्य खबर। जदि भिडियोटी आपको भल लगी है वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी सहित भिडियोटी को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल आपंटे प्रथम थर पर आम चैनल आप वीडियो देखुंत चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँ फल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन, ओडिशा।